रेगिस्तान में एक बड़ा बंदर रहता था। वहाँ की जमीन सूखी थी, पानी कम था और बंदर सभी जानवरों पर चिल्लाता रहता था। एक दिन एक छोटा बंदर मुस्कुराते हुए आया और बोला, ये रेगिस्तान तभी जीने लायक होगा जब हम एक दूसरे की मदद करें। बड़ा बंदर सोच में पड़ गया। अगले दिन से वो सबको पानी ढूंढने में मदद करने लगा और उसने सभी बंदरों के साथ मिलकर एक कुआं खोदा और एक नाला बनाया जिसमें से पानी बहने लगा। और बड़ा बंदर पेड़ लगाने में भी सभी बंदरों की मदद करता रहा। धीरे धीरे रेगिस्तान में हरियाली लौट आई। अब बड़ा बंदर सबका हीरो बन गया। बड़ा बंदर भी बहुत खुशी से सभी जानवरों के साथ रहने लगा। लेकिन ये कि अब बड़ा बंदर रोने लगा, किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।